नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी का हमारे चैनल ऋतु रिंकूस किचन एंड ब्लॉग पर स्वागत है। ये लीजिए, आप सभी के लिए तैयार है एकदम गर्मा गर्म टेस्टी और मसालेदार चाय, जो कि बहुत खुशबूदार भी होता है, क्योंकि इसमें एक स्पेशल चाय मसाला मैं डालती हूँ, जिसकी मैं आज रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पे मैंने सब कुछ ले लिया है एक साथ, और एक एक करके मैं आपको बताती जाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने लिया है छोटी इलायची 2 बड़े चम्मच। जो चम्मच से मैंने नापा है वो चम्मच मैं आपको दिखाऊंगी। मतलब 2 चम्मच मैंने लिया है छोटी इलायची, 3/4 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच सौंफ, साथ में एक बड़ा टुकड़ा दालचीनी का, एक छोटा पीस जायफल का, और 1 चम्मच लौंग, और 3 तो बड़ी इलायची। साथ ही में मैंने यहाँ पे लिया है 2 चम्मच ड्राई जिंजर पाउडर। ये आपको मार्केट में मिल जाएगा, नहीं तो आप आदा को अच्छी तरह से कूट के धूप में सुखा के उसका भी पाउडर बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है कुछ रोज़ पेटल्स, लगभग 3-4 तो गुलाब के पेटल्स है, जिनको मैंने अच्छी तरह से धूप में सुखा के ड्राई कर लिया है। तो इन सब को मिला के मैं एक मसाला तैयार करूँगी। और मैंने इस चम्मच से नाप के सारा सामान लिया है। चम्मच चाहे बड़ा हो या छोटा हो, जो भी चम्मच हो, एक ही चम्मच से नाप के आप सारा सामान लीजिएगा, तो आपका जो रेशियो है वो ठीक रहेगा। तो यहाँ पे मैंने रोज़ पेटल और ड्राई जिंजर को छोड़ के बाकी सारे मसालों को एक फ्राई पैन में डाल दिया है। फ्राई पैन में डालने के बाद गैस को मैंने ऑन किया है, और लो फ्लेम में मैं सबको अभी थोड़ी देर फ्राई करूँगी। लगभग 5 मिनट ही फ्राई करूँगी, ज़्यादा देर फ्राई करने का ज़रूरत नहीं है, या ज़्यादा उनको जलाने का ज़रूरत नहीं है, कलर चेंज करने का ज़रूरत नहीं है, पर थोड़ी देर हल्के हाथों से फ्राई कर लेना है। और यहाँ पे मैं प्लेट में निकाल के इनको ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। और जो ड्राई जिंजर पाउडर है और रोज़ पेटल से, उनको भी थोड़ी देर, हार्डली 2-3 मिनट ही, उनको मैं थोड़ी देर फ्राई कर लूँगी। ज़्यादा देर फ्राई करके कलर चेंज मत करिएगा, या कुछ भी थोड़ा जला भुना टाइप का मत करिएगा, नहीं तो पूरा मसाले का टेस्ट ही चेंज हो जाएगा। तो इनको भी अभी मैं थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। ये देखिए, जो ड्राई जिंजर है उसका पैकेट है, आप चाहे तो मार्केट से भी ले सकते हैं। तो जो भी मसाला मैंने फ्राई किया है वो अभी अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो इन सबको ग्राइंडर में डाल के मैं अभी ग्राइंडिंग कर लूँगी। और लास्ट में इनमें मैं मिला रही हूँ थोड़ा सा केसर, 2 पिंच केसर। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर इससे क्या है ना, चाय का जो कलर है बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी थोड़ा एनहांस हो जाएगा। तो ये देखिए, मैंने पूरा फाइन पाउडर में सारे मसालों को ग्राइंडिंग कर लिया है। और ग्राइंडर का जो ढक्कन खोलते ही इतना खुशबू आ रहा है, आप खुद को रोक ही नहीं पाओगे कि इमीडिएट 1 कप चाय बना के पहले पी लेती हूँ। तो पहले सब सारे मसालों को मैं एक छोटे से प्लास्टिक डिब्बे में ट्रांसफ़र कर रही हूँ, क्योंकि खुले छोड़ने से क्या है ना, मसाले का जो खुशबू है वो उड़ जाएगा। तो ट्रांसफ़र करने के बाद फिर मैं आपको चाय बना के दिखाती हूँ। आप चाहे तो थोड़ा थोड़ा करके भी बना सकते हैं, या आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना के भी स्टोर कर सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मत बनाइएगा, क्योंकि इसका जो खुशबू है वो ज़्यादा दिन रहने से उड़ जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में ही बना के उसको यूज़ कर लेना अच्छा रहता है। तो यहाँ पे मैंने पतीले में ले लिया है 2 कप दूध, 1 कप पानी, और उसमें मैंने डाल दिया है 3 चम्मच चाय पत्ती, और साथ में 3 चम्मच चीनी। वैसे तो मैं बिना शुगर की ही चाय पीती हूँ, पर क्योंकि मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ इसलिए मैं चाय में चीनी डाल रही हूँ। शुगर वैसे जितना स्किप किया जाए वो अच्छा है, इसी वजह से मैं और हबी चाय में शुगर नहीं लेते। जब भी पीते हैं बिना शुगर के ही पी लेते हैं, आदत हो गया है तो पता भी नहीं चलता है अभी। और ये चाय में उबाल आ चुका है। थोड़ी देर उबलने के बाद, जैसे हाफ जब बन जाए चाय, उसके बाद 2 कप चाय के लिए आधा चम्मच जो मसाला पाउडर है वो एकदम परफेक्ट है। तो क्योंकि मैं 3 कप बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे 3/4 चम्मच चाय का जो मसाला है वो मैंने लिया है, और वो भी छोटे वाले चम्मच से। तो मसाला डालने के बाद मैं अच्छी तरह से उसको मिला दे रही हूँ। मसाला डालने के बाद देखिए कितना सुंदर सा एक पिंकिश कलर आ रहा है, क्योंकि उसमें रोज़ पेटल्स डले हुए हैं और केसर भी डला हुआ है। जब ये बन रहा होता है ना, तो पूरे घर में इसकी महक फैल जाती है। और घर में कोई आया है, अगर आप उसको ये चाय बना के पिला देंगे ना, वो आपका फ़ैन ही बन जाएगा।
और आपको भी एक बार इसका आदत पड़ जाएगा ना, तो आपको इस मसाला के बिना चाय अच्छा ही नहीं लगेगा। और ये हेल्दी भी होता है क्योंकि इसमें सारे अच्छे अच्छी चीज़ें डले हुए हैं। इम्यूनिटी के लिए अच्छा है और सर्दी खांसी जुकाम के लिए भी अच्छा है। तो घर पर बना के इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा, ये मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ। तो ये हमारा चाय तैयार हो चुका है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। चाय का जो खुशबू है उसके बारे में मैं क्या ही कहूँ।